बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मैं जी मियां मोहम्मद अनवर मैं सियालकोट चैम्बर ऑफ कॉमर्स दो हज़ार चौदह चौदह और पंद्रह में सीनियर वाइस प्रेजिडेंट रहा हूँ और मेरी सियालकोट चैम्बर्स की एक्टिविटीज़ में काफ़ी हिस्सा है तो आज हम सियालकोट टैंडी जोन के बारे में बात करते हैं तो सियालकोट टैंडी जोन उन्नीस जनवरी uh, 2009 को ये इसका स्टार्ट हुआ और ये ये जो ज़ोन प्रोजेक्ट था ये प्राइवेट टोटली प्राइवेट सेक्टर में हुआ अंदर अंडर ऑफ सियालकोट चैम्बर ऑफ कॉमर्स तो अब तकरीबन पंद्रह साल हो हो चले हैं और ये सियालकोट ज़ोन अभी तक पाया तकमील को नहीं पहुंचा और चूंकि ये एक बड़ा अहम प्रोजेक्ट था सियालकोट में लेदर प्रोडक्ट्स जैसे कि लेदर ग्लव्स लेदर लेदर बॉक्सेस, लेदर बैग्स और लेदर बेल्ट्स और बहुत सी प्रोडक्ट्स लेदर लेदर बॉल्स, बहुत सी प्रोडक्ट्स लेदर से तैयार होती हैं तो सियालकोट के लिए टेनी जोन बड़ा अहम था क्या उनसे इससे पहले टेनी जोन से स्टार्ट होने से पहले सियालकोट के एक्सपोर्टर हजरात जो कि लैदर में एक्सपोर्ट करते थे लैदर प्रोडक्ट्स में वो अपना लैदर या लाहौर से कसूर से या कराची से और दीगर शहरों से वो ख़रीदते थे तो हमने समझा कि ये टेलीजोन पास सियालकोट के लिए बहुत ज़रूरी है ये चैम्बर का बड़ा अहम स्टेप था जो उसने लिया लेकिन बड़े अफसोस की सब बात से है कि अब पंद्रह साल हो चुके हैं ये श्यालकोट टेलीजोन जो है वो नामकम्बल पड़ा है वहाँ मेरे मेरे ऑब्जर्वेशन के मुताबिक वहाँ अभी सिर्फ तीन छोटी छोटी टेंड्रियाँ लगी हैं जबकि ये 400 सौ एकड़ रकबा पर यह टेंडीजोन मुहित है और 400 सौ एकड़ से भी ज्यादा हैं उसके बाद भी कुछ जमीन खरी की, की खरीदी गई है तो ये 400 सौ एकड़ से ऊपर पे जमीन पर मुहित ये एक टेंडरी जोन प्रोजेक्ट था प्रोजेक्ट है और जिसकी वजह से मैं कहता हूँ कि ये पंद्रह साल गुजर गए हैं ये नाकाम मनसूबा है इससे पहले जब जरा मोहतर नवाज शरीफ साहब वज़ी अजम थे तो वो अपने आखिरी दिनों में श्याल को तशरीफ़ लाए तो मैंने उनके सामने ये सवाल उठाया कि ये प्रोजेक्ट काफ़ी अरसा से बिल्कुल नामकम्मल पड़ा है और इसकी बड़ी वजह जो है वो फंडिंग की कमी है प्राइवेट सेक्टर में है प्राइवेट सेक्टर में जो लोगों ने पैसे दिए थे वो वहाँ की चार दीवारी में लगा दिए गए और उस उसका दर बड़े बड़े गेट बना दिए गए लेकिन अभी तक भी चार दीवारी नामुकम्ल है एक साइड से चार दीवारी नहीं बन सकी तो उसकी वजह से भी सियालको टैनिज में बड़े मसाइल आ रहे तो ये असल जो मामला है ये इसको तकमील का इसको मुकम्मल करने का मामला है और बगैर फंडिंग के ये जो प्रोजेक्ट है ये अपने पाया तकमीर को नहीं पहुंच सकता गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने भी इसमें थोड़ी सी हेल्प की है और ईडीएफ के फेडरल गवर्नमेंट ने ईडीएफ से भी कुछ पैसे दिए हैं लेकिन वो ना होने के बराबर है मैंने जब नवाज शरीफ साहब तशील लाए थे तो मैंने उनसे कहा था कि इंडिया हमारे जो कम्पिटिटर है इंडिया बांग्लादेश तुर्की और ये और भी मुल्क वहाँ गवर्नमेंट ने वहाँ के एक्सपोर्टर्स की लेदर के एक्सपोर्टर्स की हेल्प की वहाँ जो टैंडियाँ जो हैं वो गवर्नमेंट है प्राइवेट पब्लिक सेक्टर में वो बनी और इससे जब इससे पहले जब वहाँ फैक्ट्रिया टेंड्रियाँ नहीं थी उनकी लेदर प्रोडक्ट्स में एक्सपोर्ट पाकिस्तान से बहुत ज्यादा कम थी इवन इंडिया की भी एक्सपोर्ट जो है लेदर में कम थी पाकिस्तान से लेकिन जब वहाँ टैंडियाँ उन्होंने गवर्नमेंट ने उनकी हेल्प की टैंडियाँ बनी तो आज ये आलम है कि ये तीनों मुल्क लेदर प्रोडक्ट्स में हमसे कई गुना एक्सपोर्ट में आगे हैं तो मेरे अफसोस हमें बड़ा अफसोस होता है कि इतना बड़ा प्रोजेक्ट जिसको बड़ा जरूरी था इसीलिए मैंने वजीर असम से कहा था कि आप हमें सिर्फ एक अरब रुपया ग्रांट कर दें तो ये पाया तकमील को पहुँच जाएगा और एक अरब रुपया देने से हम आपको एक अरब डॉलर भी उसकी एक्सपोर्ट बढ़ा सकते हैं तो नवाज शरीफ साहब ने इसका कोई माकूल उस वक्त जवाब नहीं दिया था ना उन्होंने कोई हेल्प की थी आज भी जो ऑफिस बीर हैं सियालकोट टेरीजोन के जो इस वक्त मौजूद हैं वो भी अपनी बेतहा कोशिश कर चुके हैं लेकिन उनको कहीं से भी आ, पैसे नहीं मिलते। इसमें बुनियादी तौर पर जो अहम ज़रूरिया हैं वो चूंकि बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है इसके लिए वहाँ इलेक्ट्रिक ग्रिड स्टेशन होना जरूरी है इलेक्ट्रिक ग्रिड स्टेशन जो है उसकी इमारत अभी आ, वो भी जेर तकमील है वो भी कम्प्लीट नहीं हो सकी और उसको वहाँ जो जो इंस्ट्रूमेंट्स लगने हैं बिजली लाने के लिए वो भी वो वो, वो भी नहीं हुए दूसरी अहम चीज जो है इसका गंदे पानी का निकास है इ, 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 जो एफ ट्रीटमेंट प्लांट बहुत ज़रूरी है जब तक इन, इसका एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट का वहाँ एहतमाम नहीं होता कोई भी टैली जो है वहाँ प्रॉपरली काम नहीं कर सकती तो ये कि ये ये असल में दरअसल ये जो मामला है जोन का सियालकोट में ये इसलिए पंजाब गवर्नमेंट ने उठाया था एनवायरमेंट डिपार्टमेंट जो उनकी मिनिस्ट्री है उन्होंने कहा था कि सियालकोट में सबसे ज्यादा पंजाब में सबसे ज्यादा हेपेटाइटिस के मरीज पाए जाते हैं और इसकी बुनियादी वजह यह है कि सियालकोट का पानी जो है वो प्लूटेड हो चुका है और उस प्लूटेड होने की वजह से है कि जगह जगह शहर में जो है वो उसकी टैनरियाँ लोगों ने लगा, लगाई हुई हैं अभी गवर्नमेंट ने कहा था कि हम ये जब ये टैंडी जोन बन जाएगा तो ये हम टैंडी जो मौजूदा टैंडिजोन जो, जो शहर में फैली हुई हैं जिसकी वजह से पानी गंदा हो रहा है और बीमारियां दिल और ये, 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 ये हेपीटाइटिस और दिल के इमराज जो हैं वो बढ़ रहे हैं तो अब ये बड़ी अहम चीज है हेल्थ के लिए भी बहुत अहम चीज़ है तो जरूरत इस वक्त ये है कि इस इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ पंजाब भी आगे बढ़े वो फंडिंग करे और वफाकी हुकूमत भी आगे बढ़े और ख़ास कर मैं जो भी प्राइम मिनिस्टर है पाकिस्तान का मैं उनसे भी अपील करता हूँ कि वो इस तरह दें जिस तरह तुर्की इंडोनेशिया और बंग्लादेश और इंडिया में जिस तरह टैंडी बनी है यहाँ भी अगर ये भी टेंडरी मुकम्मल हो जाए तो यहाँ कराची के जो एक्सपोर्टर हैं लैदर के उन्होंने भी यहाँ प्लाट लिए हुए हैं तो वो इस इंतज़ार में हैं कि ये जो है जोन अपने पाया तकमील को पहुँचे ताकि ये ताकि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट भी बढ़ सके और हेल्थ का मामला भी हल हो सके तो मैं पंजाब हु पंजाब और हकी से भी बीम एक्सपोर्टर से मैं मैं भी एक्सपोर्टर हूँ लैदर का लैदर ग्लव्स का तो बीइंग एक्सपोर्टर ऑफ लेदर ग्लव्स मैं अपील करता हूँ कि आप अगर आप इसको जल्दी मुकम्मल करते हैं तो ये पा, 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 पाकिस्तान के लिए बहुत ही बेनिफिशियल प्रोजेक्ट है इससे पाकिस्तान की एक्सपोर्ट लैदर में डबल हो जाएगी मैं दावे से कहता हूँ कि डबल हो जाएगी तो इस पर बड़ी तवज्जो तो देने की जरूरत है और शालकोट चैम्बर में जो ऑफिस भी रहे हैं प्रेजिडेंट हैं और हमारे ख़ास तौर पर जो हमारे बिजनेस कम्युनिटी के लीडर हैं शेख रिजुलद्दीन साहब उन से भी मेरी दरख्वास्त है कि वो भी इसकी तरफ तोजो दें और इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल करने की कोशिश करें इसको कंप्लीट करें इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल करने के लिए पहला बैच वो हनीफ खान और शेख साहब का था दूसरा जो दूसरा बैच जो लेके आए वो सरफराज भट्टी और एक शाम गिलानी के साथ था और तीसरा बैग जो जिन्हें वो वो रजा मुनीर साहब और रजा मुनीर के साथ साहब शेख अब्दुल वही साहब थे थे तो इनमें ऐसे लोग भी आए जिन जिनका टेंडरी जिसमिन लैदर का कोई बिजनेस भी है उनको एफ एस बी बना दिया है अगर यहाँ जो लोग पहले फैक्ट्रियाँ टेंड्रियाँ चला रहे हैं अगर उनको लाया जाता कहीं उनका तजर्बा था अगर उनको लाया जाता तो इसकी जो मौजूदा हालत है ये ना होती तो ये काफ़ी हद तक इसके मामला ठीक हो जाते अब भी मैं शेर आज़ुद्दीन साहब से दरख्वास्त करूँगा काबिल फहम लोग और का लोग जो टेनरीज में लैदर बनाने में लैदर मेकिंग में जिनका जिनको एक्सपीरियंस है उन लोगों को लाएँ ताकि ये मामला जो है ये हल हो सके और आखिर में मैं हुई हुई यही कहूँगा कि पंजाब गवर्नमेंट और वफाकी हुमत हु पाकिस्तान ये एक प्रोजेक्ट श्यालकोट का कर दें इससे पाकिस्तान की एक्सपोर्टर बढ़ेगी फी अम्ला थैंक यू वेरी मच